एंड आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा कि मैक्स वॉल्यूम पे इसका जो सर्किट या फिर जो चिप वगैरह है वो बेस वगैरह को हैंडल ही नहीं कर पा रहा है। मैं सो वॉल्यूम को वापस मैक्स करता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए। तो जो मैक्स वॉल्यूम पे है यहाँ पर जो जेब्रॉनिक्स में वो ऑडियो हैंडल ही नहीं कर पा रहा है, ऐसा जो बेस वगैरह है ये आप देख सकते हैं। सो वेलकम बैक टू चैनल गाइस, मैं हूं ब्रिजेश और आप देख रहे हैं टेक्नो टीवी। एंड यहाँ पर मेरे पास देखिए दो स्पीकर है। एंड यहाँ पर जो मेरे पास लेफ्ट में हो जेब्रॉनिक्स का प्लूटो है। एंड यहाँ पर जो राइट में हो जिंक का टेक्नोलॉजीज का जो आता है, आपको बीस्ट मिलता है यहाँ पे। एंड इस वीडियो में दोनों का जो कंपेरिजन हो करने वाला हूँ कि दोनों की जो प्राइसिंग वगैरह काफ़ी ज़्यादा सिमिलर रहती है। एंड सेल वगैरह आपको ये भी 399 रुपीज़ में मिल जाएगा। एंड यहाँ पर जो प्लूटो की भी करंटली प्राइसिंग है अमेजोन पे वो है 399, तो काफ़ी ज़्यादा एक सिमिलर रेंज में आते हैं, मतलब अराउंड 500 रुपीज़ के अंडर ही आते हैं दोनों ही स्पीकर। एंड यहाँ पर जो जिंक है इसके अंदर को मिला 6 वाट का स्पीकर, ओवरऑल 6 वाट का जो उसका आउटपुट वगैरह है। एंड यहाँ पर जो जेब्रॉनिक्स है इसके अंदर को मिलता है 5 वाट का, मतलब इसके जो जेब्रॉनिक्स में जो सिंगल स्पीकर है वो 2.55 वाट के ईच है। एंड यहाँ पर जो जिंक में है वो दोनों ही 3 वाट के हैं, तो सिर्फ 1 वाट का डिफरेंस है। एंड आप देख सकते हैं दोनों के अंदर को वॉल्यूम एडजस्ट करने के लिए मिलता है। एंड आप दोनों की जो साइज़ वगैरह में डिफरेंस वगैरह देख सकते हैं। बात करें वायर वगैरह की तो वायर काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है, बट बात करें वायर की लेंथ वगैरह की तो जो जिंक का बीस्ट है इसकी जो लेंथ है अराउंड 10 सेंटीमीटर ज़्यादा है एज कम्पेयर टू जेब्रॉनिक्स। बात करें ओवरऑल दोनों की इनपुट वगैरह की, आप यहाँ पर देख सकते हैं दोनों में ही काफ़ी सिमिलर इनपुट मिलता है। ये देखिए, तो इनपुट वगैरह में कोई भी डिफरेंस वगैरह नहीं है। ये देखिए सेम आपको सिमिलर टाइप का पिन मिलता है 3.5 mm का। एंड दोनों के अंदर आपको देखिए इनपुट वगैरह के लिए भी मिलता है, जो कि यूएसबी से आप इसको इनपुट वगैरह दे सकते हैं। तो इसके अंदर कोई भी ज़्यादा डिफरेंस वगैरह नहीं लगा मुझे इसके जो इन द टर्म ऑफ इनपुट वगैरह में, तो इनपुट वगैरह काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है। एंड दोनों ही यहाँ पर आप इसको लैपटॉप एंड डेस्कटॉप के लिए मोस्टली लोग यूज़ करते हैं। बात करें दोनों की डिज़ाइन वगैरह की तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। एंड आप देख सकते हैं स्पीकर की जो साइज़ वगैरह भी है इसकी थोड़ी सी ज़्यादा बड़ी है जिंक की। एंड ओवरऑल जो इसका डिज़ाइन वगैरह है दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस मिलता है। आपके यहाँ पर एक सर्कुलर डिज़ाइन है एंड यहाँ पर आपको जो जिंक में एक बॉक्सी डिज़ाइन वगैरह मिलता है। तो चलिए मैं आपको लैपटॉप से कुछ सॉन्ग्स वगैरह प्ले करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कि दोनों में ऑडियो क्वालिटी और में क्या डिफरेंस रहता है। एंड आप दोनों को ही चार्जर वगैरह से भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह। तो अगर बस लैपटॉप वगैरह नहीं, अगर इसको फ़ोन वगैरह से यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं, किसी भी यूएसबी प्लग में इसको प्लग करके यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा हो जाता है। एंड अगर जो वीडियो मैं स्टीरियो में रिकॉर्ड करता हूँ इसलिए मैंने इसको इस अरेंजमेंट में रखा है, ताकि आपको जो लेफ्ट एंड राइट है काफ़ी अच्छे से क्लियरिटी मिल जाए कि दोनों में जो लेफ्ट राइट में जो सेपरेशन वगैरह कैसे वर्क करता है। एंड यहाँ पर देखिए ये है हमारे जेब्रॉनिक्स से, ये है इसके जिंक के। एंड दोनों का जो इनपुट वगैरह आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं चलिए प्लग करता हूँ यहाँ पर जो जिंक का है, इसके अंदर हम सॉन्ग वगैरह प्ले करेंगे। एंड यहाँ पर देखिए मैं एक वायर्ड माइक यूज़ कर रहा हूँ इसको कंट्रोल करने के लैपटॉप को। एंड मैं वॉल्यूम को यहाँ से लैपटॉप के यहाँ से मैं 90% पे रखूँगा। एंड आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर जिंक से ही ऑडियो प्ले कर रहा हूँ। एंड इसकी जो वॉल्यूम है इसको मैं मैक्स पे करता हूँ 100% पे। तो मैक्स वॉल्यूम पे भी इसके अंदर को बहुत ही कम डिस्टॉर्शन वगैरह मिलता है। तो चलिए यहाँ से मैं इसको देखिए जिंक के जो है यहाँ पर रिमूव कर देता हूँ। एंड मैं प्लग करता हूँ जेब्रॉनिक्स से। एंड आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा कि मैक्स वॉल्यूम पे इसका जो सर्किट या फिर जो चिप वगैरह है वो बेस वगैरह को हैंडल ही नहीं कर पा रहा है। मैं सो वॉल्यूम को वापस मैक्स करता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए।
तो जो मैक्स वॉल्यूम पे है यहाँ पर जो जेब्रॉनिक्स में वो ऑडियो हैंडल ही नहीं कर पा रहा है, ऐसा जो बेस वगैरह है ये आप देख सकते हैं। एंड यहाँ पर जो जेब्रॉनिक्स आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसकी जो ऑडियो क्वालिटी से मैं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हूँ, बहुत ही बेकार है। आप जैसे इसका वॉल्यूम मैक्स करेंगे, ये देखिए, तो इसका जो बेस वगैरह है, इसका जो चिप इसके अंदर है वो हैंडल ही नहीं कर पा रही है। यस, एंड इसको करता हूँ रीस्टार्ट, एंड ये जो 90% वॉल्यूम पे एंड जो सेम सॉन्ग है मैं यहाँ पर प्ले करता हूँ जेब्रॉनिक्स स्पीकर में। यहाँ से इसको मैंने कर दिया, देखिए आउट, एंड ये जो यूज़ करता हूँ इन, यहाँ से सॉन्ग को करता हूँ रीस्टार्ट, यहाँ से वॉल्यूम मैक्स। तो जैसे आपने दोनों की ऑडियो क्वालिटी वगैरह सुनी, यहाँ पे जो जेब्रॉनिक्स से स्पीकर है या फिर जो यहाँ पर जो जिंक है, बात करूँ पर जिंक की, तो इनकी जो क्वालिटी है, इनका जो बेस और आपने देखा, अगर इसको मैक्स वॉल्यूम में भी सुनेंगे तो बेस या फिर जो क्लैरिटी में आपको सेपरेशन मिलता है, ऐसे कहीं कहीं पॉइंट को हल्का सा, मतलब ऐसा कि फटने की आवाज़ मिलती है बहुत ही हल्की सी जिंक के अंदर। बट आप जेब्रॉनिक्स में देखें, मैं जैसे ही वॉल्यूम को मैक्स कर रहा हूँ तो इसका जो बेस है बीच बीच में रुक जा रहा है, मतलब इसका जो ऑडियो ही ब्रेक हो जा रहा है। यहाँ पर जो सा चिप वगैरह है वो अच्छे से हैंडल नहीं कर पा रहा है इसके पावर वगैरह को जेब्रॉनिक्स के अंदर, एंड यहाँ पर जिंक में काफ़ी अच्छे से बैलेंस होकर आ रहा है। तो अगर आप यहाँ पर दोनों में से कंपैरिजन करना चाहते हैं तो आप इसको साइड में ही रखें, जेब्रॉनिक्स को हटा दें। अगर उसको परचेस करना है तो जिंक आप डेफिनेटली बिना झिझक के परचेस कर सकते हैं। मेड इन इंडिया है, 1 ईयर की वारंटी वगैरह मिलती है, एंड ओवरऑल 400-500 रुपीज़ में इसकी जो क्वालिटी है बहुत ही सुपीरियर है एज़ कम्पेयर टू मेड इन चाइना जेब्रॉनिक्स। एंड मैंने जेब्रॉनिक्स से काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट यूज़ किए हैं, उनकी जो क्वालिटी वगैरह रहती है वो काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फैक्ट्री है। यहाँ पर मेरे पास अभी 2 स्पीकर है करंटली जो है जेब्रॉनिक्स से, जल्दी भी काउंटी 3, तो उनकी जो ऑडियो क्वालिटी वगैरह मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। बट यहाँ पर जो जेब्रॉनिक्स का प्लूटो है, इसकी जो ऑडियो क्वालिटी है मुझे उनके मुकाबले बहुत ही ज़्यादा बेकार लगी है। तो अगर आप वो दोनों में से कंपेयर वगैरह करना चाहते थे, अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप सिंपली जिंक को परचेस कर लें, इसको साइड में रख दें, इसको ना परचेस करें। इनकी जो ऑडियो क्वालिटी है एज़ कम्पेयर टू जिंक उतनी अच्छी नहीं है। एंड अगर आपको दोनों का जो अनबॉक्सिंग वीडियो देखना है तो मैं आई बटन में डाल दूंगा, आप जाके दोनों का अनबॉक्सिंग वगैरह देख सकते हैं। एंड अगर आपको यहाँ पर जिंक का स्पीकर परचेस करना है तो इसकी जो बेस्ट वाली लिंक रहेगी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके वहाँ से इसको खरीद सकते हैं। एंड मैं होप करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। एंड अगर कोई वीडियो पसंद है तो वीडियो लाइक करें, एंड ऐसे कंटेंट फ्यूचर में देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो, स्टे कनेक्टेड।